बच्चों ये देखो चिप्स। चिप्स को हिंदी में चिप्स कहते हैं। ये कुरकुरा और स्वादिष्ट स्नैक है। देखो बच्चों, ये है चिप्स। बच्चों ये देखो पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न को हिंदी में पॉपकॉर्न कहते हैं। ये मकई से बनाया जाता देखो है। बच्चों, ये है पॉपकॉर्न। बच्चों ये देखो बिस्किट। बिस्किट को हिंदी में बिस्कुट कहते हैं। ये चाय के साथ खाया देखो जाता है। बच्चों, ये है बिस्कुट। बच्चों ये देखो सैंडविच। सैंडविच को हिंदी में सैंडविच कहते हैं। ये ब्रेड से बच्चों, बनाया जाता है। ये है सैंडविच। बच्चों ये देखो बर्गर। बर्गर को हिंदी में बर्गर कहते हैं। ये बच्चों का पसंदीदा देखो स्नैक बच्चों, है। ये है बर्गर। बच्चों ये देखो पिज्जा स्लाइस। पिज्जा स्लाइस को हिंदी में पिज्जा स्लाइस कहते हैं। ये चीज और सब्जियों से बनाया बच्चों, जाता है। ये है पिज्जा स्लाइस। बच्चों ये देखो फ्रेंच फ्राइज। फ्रेंच फ्राइज को हिंदी में फ्रेंच फ्राइज कहते हैं। ये आलू से बनाए बच्चों, जाते हैं। ये है फ्रेंच फ्राइज। बच्चों ये देखो समोसा। समोसा को हिंदी में समोसा कहते हैं। ये मसालेदार देखो स्नैक है। बच्चों, ये है समोसा। बच्चों ये देखो कचौरी। कचौरी को हिंदी में कचौरी कहते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट देखो होती है। बच्चों, ये है कचौरी। बच्चों ये देखो नमकीन। नमकीन को हिंदी में नमकीन कहते हैं। ये कुरकुरा और चटपटा देखो होता है। बच्चों, ये है नमकीन। बच्चों ये देखो मुरुक्कू। मुरुक्कू को हिंदी में मुरुक्कू कहते हैं। ये एक कुरकुरा बच्चों, स्नैक है। ये है मुरुक्कू। बच्चों ये देखो ब्रेड रोल। ब्रेड रोल को हिंदी में ब्रेड रोल कहते हैं। ये स्वादिष्ट देखो और बच्चों, कुरकुरा होता ये है। ब्रेड रोल। बच्चों ये देखो स्प्रिंग रोल। स्प्रिंग रोल को हिंदी में स्प्रिंग रोल कहते हैं। इसमें सब्जियां बच्चों, भरी जाती हैं। ये है स्प्रिंग रोल। बच्चों ये देखो नूडल्स। नूडल्स को हिंदी में नूडल्स कहते हैं। ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। देखो बच्चों, ये है नूडल। बच्चों ये देखो पफ। पफ को हिंदी में पफ कहते हैं। ये परतदार स्नैक होता है। ये है पफ। बच्चों ये देखो ढोकला। ढोकला को हिंदी में ढोकला कहते हैं। ये नरम और स्वादिष्ट होता है। देखो बच्चों, ये है ढोकला। बच्चों ये देखो मोमोज। मोमोज को हिंदी में मोमोज कहते हैं। ये भाप में पकाया जाता है। देखो बच्चों, ये है मोमोज। बच्चों ये देखो चकली। चकली को हिंदी में चकली कहते हैं। यह गोल आकार का कुरकुरा देखो स्नैक है। बच्चों, ये है चकली। बच्चों ये देखो कॉर्न पफ। कॉर्न पफ को हिंदी में कॉर्न पफ कहते हैं। यह मकई से बनाया जाता है। ये है कॉर्न पफ। बच्चों ये देखो नाचोस। नाचोस को हिंदी में नाचोस कहते हैं। ये कुरकुरे और स्वादिष्ट होते हैं। देखो बच्चों, ये है नाचोस। आज हमने 20 स्नैक्स के नाम सीखे। आपको इनमें से कौन सा स्नैक सबसे ज्यादा पसंद आया? बताइए।